कैसे हो। ज़रा सा आसमान का नज़ारा देखते हैं। इस तरफ देखो थोड़ा, और अभी इस तरफ देखो, एकदम वेदर क्लियर दिख रहा है। सामने पावागढ़ है, ठीक है। और ज़रा सा इस तरफ देख लो, ये भी अच्छा दिख रहा है। लेकिन सबसे इसमें अलग इस साइड का दिख रहा है। देखिए, गौर से देखिए, ये क्या होगा। साले लोग पैसों के पीछे पागल हो गए हैं, कुदरत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी इसकी। ये सामने हमारी महाकाली माता का मंदिर है, इस डूंगर पे, पावागढ़ डूंगर। यहाँ पे साक्षात महाकाली माँ विराजमान है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, ठीक है। जय माता दी।